أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم انشاءاللہ جس آیت پر غور و فکر کریں گے وہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 ہے. اس کا ایک حصہ ہم لیں گے اور پھر اسی کی وضاحت ہم قرآن کی مزید آیتوں کے ساتھ بھی کریں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بھی ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ البقرہ آیت نمبر 185 میں فرماتے ہیں, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور وہ تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا. یہ آیت ہمیں اپنے دین کے بارے میں بتاتی ہے کہ یہ دین آسان ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ آسانی چاہتے ہیں, وہ ہمارے ساتھ تنگی نہیں چاہتے. بے شمار آیات اور احادیث جس میں دین کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ دین آسان ہے. الحمدللہ, جس دین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں وہ دین بہت آسان ہے. الحمدللہ, ہم اس بات پر جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ النساء آیت نمبر 28 میں فرماتے ہیں, یرید اللہ ان یخفف عنکم. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہارا بوجھ ہلکا کر دے. سورہ المائدہ آیت نمبر 6 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج. اللہ نہیں چاہتا کہ تمہیں تنگی میں ڈالے. سورۃ الاعراف میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے اور ان کے ذریعے سے جو پابندیاں ہٹائی گئیں اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَيَدَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر سے ان کے بوجھ اور توق اتارتے ہیں جو ان پر تھے. سورۃ الحج آیت نمبر 78 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. اس نے یعنی اللہ نے تمہارے لیے دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی. سورۃ البقرہ آیت نمبر 286 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. اللہ وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا. اسلام فقہ کا ایک اہم اصول ہے, ڈیفیکلٹی بگیٹس ایز. مشکل سے ہی آسانی پیدا ہوتی ہے. زندگی میں جتنی مشکلات ہوتی ہیں شریعت اس شخص کو اتنی ہی آسانی دیتی ہے. مثلا اگر کوئی شخص کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا تو بیٹھ کر پڑھ سکتا ہے, بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا تو لیٹ کر پڑھ سکتا ہے, یعنی اشاروں سے پڑھ سکتا ہے. اگر کوئی سفر میں ہے اور بیمار ہے, رمضان کے روزے نہیں رکھ پا رہا تو دوسرے دنوں میں اس کی گنتی کو مکمل کر سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے دین میں بڑی آسانی رکھی ہے. دو طرح کی مشکلات ہوتی ہیں. نمبر ایک, تھوڑی سی مشکل لیکن قابل برداشت, یعنی جس پر عمل کیا جا سکتا ہے. دوسری, ناقابل برداشت مشکل. اسلام اس کی نفی کرتا ہے, اس سے انکار کرتا ہے. یعنی جو انبیئربل ڈیفیکلٹیز ہیں اس کو اسلام نگیٹ کرتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی دو کاموں سے ایک کام کا اختیار دیا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے آسان کو اختیار فرماتے, بشرطے کہ اس میں گناہ نہ ہو. اگر وہ گناہ کا کام ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سے گناہ سے زیادہ دور رہنے والے تھے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر دو آپشنز ہوتے تو آپ ایزیسٹ آپشن کو سلیکٹ کرتے تھے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ دین کہاں آسان ہے, اس کے احکامات تو مشکل ہیں. مثلا فجر کے لیے اٹھنا مشکل ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہوئے آپ کو ملیں گے کہ یہ تو بہت ہی ڈیفیکلٹ ہے اپنی نیند کو توڑنا, صبح فجر میں اٹھنا, اسی طرح سے گرمی میں روزے رکھنا, کوئی آسان چیز تو نہیں ہے. پھر کیسے دین آسان ہوا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی جگہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے, تنگی نہیں چاہتا. لیکن جب ہم گرمی کے مہینے میں 16-17 گھنٹے بھوکے پیاسے رہتے ہیں تو کیا یہ آسان چیز ہے؟ آسان تو نہیں ہے, مشکل تو ہے.
क्योंकि इसमें बाकायदा हम डिफिकल्टी फील करते हैं. वी रियली फेस डिफिकल्टी, इसमें कोई शक की बात नहीं है. तो अल्लाह सुब्हान ताला ने अहकामात को थोड़ा सा मुश्किल किया है, थोड़ा सा बर्डन हम पर डाला है, ताकि इम्तिहान लिया जा सके. यानी ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है. अमल की जो मशक्क़त है ये अल्लाह की तरफ से हमारे लिए इम्तिहान है. थोड़ा सा अगर हम गौर व फिक्र करें तो अल्लाह सुब्हान ताला ने जितना बोझ हम पर डाला है उसके बदले अजर बहुत ज़्यादा देने का वादा किया है. तो अजर बहुत बड़ा है, उसके मुकाबले में अमल की मशक्क़त, अमल का बोझ बहुत कम है. और देखा जाए तो ये नेक आमाल को करना भी अल्लाह ही आसान बनाता है, क्योंकि नेकी की तौफीक अल्लाह की तरफ से है. मुश्किल काम, मुश्किल अमल अल्लाह की मदद से ही आसान होता है. जब हम अल्लाह के लिए खड़े होते हैं, हम कोई भी अमल फदसे को फला सुबहान ताला करते हैं, अपना इखलास अल्लाह को शो करते हैं, अपनी डिटर्मिनेशन अल्लाह को शो करते हैं, अपना शौक, अपना जज्बा अल्लाह को शो करते हैं, अपनी इस्तकामत अल्लाह ताला के सामने जाहिर करते हैं, तो अल्लाह हमारे लिए कामों को आसान बनाता है. इसीलिए अगर हम ये कहें कि अल्लाह सुब्हान ताला कुरान पाक में जो कहते हैं कि अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, तंगी नहीं चाहता, तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर उसने अमल की मशक्कत हम पर डाली भी है तो आसान वही करता है. और ये बात हक है कि अल्लाह मेक थिंग्स ईजी फॉर अस. ये बात सच है कि अल्लाह हमारे लिए कामों को आसान बनाता है, अल्हम्दुलिल्लाह. और अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें गारंटी दी है, जमानत दी है कि ये दीन आसान है, तो हम सबको इस पर यकीन रखना चाहिए. फिर ये कि अगर हमें कोई भी चीज मुश्किल महसूस होती है लेकिन उसकी अहमियत हमारी नजर में हो, तो फिर वो मुश्किल भी मुश्किल नहीं लगती. इससे क्या पता चलता है कि अगर हमारी नजर में किसी चीज की अहमियत हो तो इस पर अमल करना आसान हो जाता है. तो दीन हमें कब आसान लगेगा? जब हमें उसकी अहमियत का अंदाजा होगा, जब हमें मालूम होगा कि हम इस दीन पर अमल करेंगे तो हमें दुनिया वल आखिरा का फायदा होगा, तो फिर कोई भी अमल मुश्किल नहीं लगता. वैसे आप देखिए तो दुनिया में भी हम जिस चीज में अपना फायदा महसूस करते हैं, ख्वाह वो काम कितना भी मुश्किल हो, हम उसको करते हैं और करने के बाद कहते हैं कि ठीक है, इतना मुश्किल नहीं था, क्योंकि उसके बाद हमें जो फायदा मिलता है उसमें हम खुश हो रहे होते हैं. और दीन पर अमल करने का फायदा फौरी तौर पर आपको नजर नहीं आता, कोई जन्नत बनती आपको नजर नहीं आती. तो इसीलिए आपको इसकी अहमियत का अंदाजा गैब पर ईमान लाते हुए ही करना पड़ेगा. अब अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं फजर की नमाज के लिए जो उठना है ये हार्डशिप मैं नहीं कर सकता, ये डिफिकल्टी मैं बेयर नहीं कर सकता, इससे मैं कमजोर हो रहा हूं क्योंकि मेरी नींद पूरी नहीं हो रही, इसलिए मैं फजर के लिए नहीं उठूंगा. लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला हमें फजर की अहमियत पर, उसकी फजीलत पर बेशुमार वजाहतें देते हैं कि जो भी शख्स फजर के लिए उठता है वो अल्लाह ताला के हिफ्ज़ अमान में है. जैसे कि मुस्लिम की रिवायत में आता है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह की नमाज अदा कर ले तो वह अल्लाह के हिफ्ज़ अमान में आ जाता है. यानी आपकी सिक्योरिटी कन्फर्म है. किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से. और फिर ऐसी कई और अहादीस है कि जिससे हमें फजर की अहमियत और फजीलत का पता चलता है. लेकिन इसके बरक्स कोई शख्स ये कहे कि मैं तो फजर नहीं पढ़ना चाहता क्योंकि अगर मैं ज्यादा देर सोऊंगा तो आई फील मोर फ्रेश देन कि मैं फजर के लिए उठूं और जल्दी उठूं और अपनी नींद खराब करूं और मैं नमाज पढ़ूं. तो एक हदीस में यह भी आता है कि जो शख्स फजर की नमाज के लिए उठता है तो वो तरोताजा होकर फजर करता है, और जो फजर के लिए नहीं उठता तो वो सुस्ती के मारे सुबह करता है. तो अब इन अहादीस पर ईमान लाने की जरूरत है ना, कि हम अपने लिए इसको फायदेमंद समझें सुबह फजर में उठना. नो डाउट ये एक डिफिकल्ट टास्क है, लेकिन इसी में ही हमारी भलाई है. जब इस बात का एहसास हमें शिद्दत से हो जाएगा कि जिन अहकामात पर हम अमल कर रहे हैं इसमें हमारा ही फायदा है, तो यकीन मानिए वो मुश्किल मुश्किल रहेगी नहीं. आपको डेफिनेटली आसानी महसूस होगी. सिर्फ और सिर्फ आपको अपने यकीन में इजाफा करना है. तो कंक्लूजन क्या है, या हम कहें कि अहम नुक्ता क्या है, कि बेशक आमाल को बजा लाने का एक बोझ है, मुशक्कत है, लेकिन जब हम इसे सच्चे दिल से करने की नीयत रखते हैं
تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کو آسان کرتے ہیں. سورۃ العنکبوت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو کوئی ہم میں جہاد کرتا ہے یعنی جو کوئی ہمارے راستے میں کوششیں کرتا ہے ہم اس کو راستہ دکھاتے ہیں. کتنے خوبصورت الفاظ کے ساتھ اس بات کو واضح کیا گیا کہ اللہ ہی نیک اعمال کو آسان کرتا ہے. وہ الفاظ کیا ہیں؟ لنہدینہم سبلنا. اور یہ بات یاد رکھنی ہے ہم سب نے کہ ہمارے دین میں کوئی ایسا عمل نہیں ہے, کوئی ایسا حکم نہیں ہے جو ناقابل برداشت ہو. ناقابل برداشت مشکل کو دین نگیٹ کرتا ہے, یعنی دین اس کی نفی کرتا ہے. کون سی آیت میں نے آپ کو بتائی اس کے حوالے سے؟ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ وسعت سے بڑھ کر تکلیف دیتا ہی نہیں ہے, یہ تو اللہ کا وعدہ ہے. بخاری کی روایت میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین یسر, بے شک دین آسان ہے. پھر فرمایا جو شخص دین میں سختی اختیار کرے گا تو دین اس پر غالب آ جائے گا, چنانچہ اپنے عمل میں راستگی اختیار کرو. فسددو, فسددو یعنی تم ایکسلنس کے لیول پر جانے کی کوشش کرو, اپنے عمل میں راستگی اختیار کرو جہاں تک ممکن ہو. یعنی آپ کو باقاعدہ اس حوالے سے کوشش کرنی ہے کہ آپ ایکسلنس کے لیول پر جائیں. پھر فرمایا وقاربو, جہاں تک ممکن ہو میانہ روی برتو, یعنی عمل میں آپ بیلنس رکھیں. وابشرو اور خوش ہو جاؤ, خوش ہو جاؤ کہ تمہیں اس کا اجر ملے گا, تم بہت سارے اجر پاؤ گے ان اعمال کے. پھر اس کے بعد فرمایا واستعینوا, اور مدد مانگو بالغدوتی والروحتی وشیء من الدلجا, اور صبح و شام اور کسی قدر رات میں عبادت سے مدد حاصل کرو. اتنی پیاری یہ روایت ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو پہلے پہل تو یہ بتا دیا کہ بے شک دین آسان ہے, یعنی اس دین پر جو بھی عمل کرے گا وہ اس بات کو محسوس کرے گا کہ دین آسان ہے. دا ریلیجن از ایز, آپ اس کے ساتھ اچھا محسوس کریں گے, کمفرٹیبل فیل کریں گے. جب جب آپ دین کو پریکٹس کریں گے آپ ان شاء اللہ تعالیٰ ایک سیٹسفیکٹری لائف گزاریں گے. اور پھر اس کے بعد جو کہا کہ جو شخص دین میں سختی اختیار کرے گا, یعنی جو بھی اپنے آپ کو اوور برڈن کرے گا دینی اعتبار سے, یعنی اعمال کے اعتبار سے, نفل عبادات میں اپنے آپ کو اوور برڈن جو لوگ کر لیتے ہیں اس کی بات ہو رہی ہے, تو جو شخص اپنے آپ کو اوور برڈن کرے گا دینی اعتبار سے تو دین اس پر غالب آ جائے گا. اب یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دین کیسے غالب آئے گا اس شخص پر, یعنی دین کے اتنے راستے اور اتنے اعمال اس کے سامنے آئیں گے کہ اس کو ہر دفعہ اپنا عمل کم لگے گا اور دین اس پر غالب آ جائے گا. تو جو شخص بھی اپنے آپ کو اوور برڈن کرے گا دین اس کو یہ ریئلائز کرائے گا کہ تیرا عمل پھر بھی کم ہے, دین میں تو عمل کرنے کی اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. پھر اس کے بعد جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے عمل میں راستگی اختیار کرو, یہ بات بہت اہم ہے کہ ایم فار ایکسلنس, آپ کو کوشش کرنی ہے کہ آپ ایکسلنس کے لیول پر جائیں. فسددو کا جو لفظ ہے اس کا معنی ہوتا ہے کہ آپ کو ایکسلنس کے لیول پر جانے کی کوشش کرنی چاہیے. اچھا ویسے اگر ہم سب اپنے اوپر غور و فکر کریں تو ہم سب چاہتے ہیں کہ ہم کوئی بھی عمل جب کریں تو وہ پرفیکشن پر ہو. وی ایم فار پرفیکشن, وی ایم فار ایکسلنس, وی ایم فار ہائی. ٹھیک ہے نا, ہم کوشش کرتے ہیں, ہم ارادے بھی رکھتے ہیں, لیکن ہوتا کیا ہے, کیا ہم پرفیکٹ ہو جاتے ہیں؟ کمی کوتاہی اینی ہاؤ رہ جاتی ہے. آپ جتنے بھی ہائی رینکس پر جانا چاہیں عمل کے اعتبار سے, کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ویکنیس آپ کی رہ جائے گی. تو پھر جو اگلا لفظ ہے نا وقاربو, یہ اتنا خوبصورت ہے اس حدیث میں کہ ٹھیک ہے پھر آپ کیا کریں کہ اس ایکسلنس کے عمل کے قریب ہو جائیں, یعنی پرفیکشن کے قریب ہو جائیں. پرفیکشن تو نہیں آئی آپ میں, اب آپ کیا کوشش کر رہے ہیں؟ پرفیکشن کے قریب ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ جو چیز ہے, انسان کو اس سے دین کی وسعت کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے تو اس حدیث کے ذریعے ہماری رہنمائی یہ کی کہ آپ کو ایکسلنس کے لیول پر جانا ہے, لیکن اگر آپ نہیں کر پائے
इतना अच्छा अमल एक्सीलेंस के लेवल पर नहीं जा पाए तो ठीक है, आप उसके करीब तो जाएं, करीब जाने की कोशिश करें। और फिर इसके बाद ये फरमाया कि वह अब शुरू, खुशखबरी पाओ, यानी तुम एक्सीलेंस के लेवल पर नहीं जा पाए, तुम उसके करीब रहकर अब अमल कर रहे हो तो भी तुम खुश हो जाओ, खुशखबरी पाओ। किस चीज की? बेशुमार अजर सवाब की। और अल्लाह से मदद मांगो, वस्तईनु, अल्लाह से मदद मांगो, कब? सुबह और शाम और इसी तरह किसी कदर रात में, यानी इबादत से अल्लाह की मदद हासिल करो। यानी आप सुबह शाम जो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं और रात में किसी कदर आप अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, इसके जरिए आप अल्लाह से मदद मांगें। कुछ उलमा कहते हैं कि 5 वक्त की जो नमाज है ना, वो मुराद है यहां से, कि अगर कोई शख्स 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करता है तो अल्लाह सुब्हान ताला उसकी मदद पर खड़ा है इंशाअल्लाह ताला। और फिर ये कि आप कोई भी नफिल इबादत करते हैं, कोई भी नफिल इबादत करते हैं तो उसको अपनी ताकत और इस्तेताद के मुताबिक करें ताकि वो कंटिन्यू रह सके। अब आप बहुत सारे नेक आमाल अपनी जिंदगी में ले आते हैं लेकिन आप उसको कंटिन्यू नहीं कर सकते तो अल्लाह ताला को ये चीज पसंद नहीं। ठीक है जी। जैसे कि इसी हदीस के आगे एक और रिवायत में कुछ और अल्फाज भी आते हैं कि तुमको चाहिए कि दुरुस्तगी के साथ अमल करो और म्याना रवि इख्तियार करो। ये अल्फाज तो पिछली रिवायत में भी सेम थे। फिर सुबह और शाम और इसी तरह रात को जरा चल लिया करो। यहां बात मुख्तलिफ अंदाज में हो रही है कि सुबह शाम और इसी तरह रात को जरा चल लिया करो, मुराद क्या है? इबादत कर लिया करो। फिर फरमाया और एतदाल के साथ चला करो, मंजिल मकसूद तक पहुंच जाओगे। वलकसदा अलकसदा तब लोगू, चलते जाओ चलते जाओ, यू विल रीच द डेस्टिनेशन इंशाल्लाह। यानी आप एक स्मूथ ट्रैक पर चल रहे हैं, जो अमल भी आप कर रहे हैं अब आप उस पर इस्तकामत इख्तियार कर रहे हैं तो इंशाल्लाह आप मंजिल मकसूद तक पहुंचेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पूरी जिंदगी में ये तालीमात देख कर गए कि दीन पर अपनी इस्तेताद और ताकत के मुताबिक अमल करो ताकि हम सब ट्रैक पर रह सके। जब आप अपने आप को ओवरबर्डन कर लेते हैं तो फिर आप ट्रैक पर नहीं रह सकते। देखिए इसमें फराइज के हवाले से बात नहीं हो रही, फराइज तो एनी हाउ हम सबको पूरा करने ही करने हैं, ठीक है जी। और फराइज के हवाले से रुख्सत मिलती है अगर आपकी जिंदगी में कोई डिफिकल्टी आई है तो, ठीक है, लेकिन फिर भी उन फराइज को कंप्लीट करना हम सब पर लाजिम होता है। इसके अलावा जो आपकी एक्स्ट्रा एफर्ट्स है अल्लाह ताला को खुश करने की, उसके हवाले से बात हो रही है, ठीक है, कि आप जो भी नेक अमल इख्तियार करते हैं नवाफिल की किस्म के तो उसमें से आप उतने आमाल अपनी जिंदगी में लाएंगे जिसको आप बेयर कर सकते हैं, जिस पर आप इस्तकामत के साथ अमल कर सकते हैं। एक वाक्या हुआ था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु इसके रावी हैं। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए, देखा कि दो खंभों के दरमियान एक रस्सी तनी हुई है, ऐसे दो पिलर्स थे और छत से एक रस्सी हैंग हो रही थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये रस्सी क्या है, यानी इसको क्यों इस तरह से हैंग किया हुआ है यहाँ पे? तो सहाबा कराम ने जवाब दिया कि ये हजरत जैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा की रस्सी है, जब वो नमाज पढ़ते हुए थक जाती हैं तो ये इसको होल्ड कर लेती है। ज़ाहिर इतना लंबा क्याम करती हैं तो फिर जब क्याम करते करते थक जाती हैं तो रस्सी को होल्ड करके खड़ी रहती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, यानी इसका इस्तेमाल नहीं करो और इसको खोलो, इसको हटा दो। फिर फरमाया कि तुम इतनी नमाज पढ़ो जितनी तुम में ताकत और हिम्मत है, जब थक जाओ तो बैठ जाओ। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अप्रिशिएट भी कर सकते थे, इतनी इबादतें कर रही हैं माशाल्लाह, थक भी जाती हैं तो कंटिन्यू किए हुए हैं, चलो अच्छी बात है, ऐसा भी कह सकते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन कहा नहीं ऐसा नहीं करना, हटाओ इसको। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर उसको इग्नोर भी कर देते ना, कोई कमेंट ना भी देते ना, तो भी ये हदीस तकरीर बन जाती कि अप्रूवल मिल गया ओके, बगैर कुछ कहे भी चले जाते। तो लेकिन रुके, पूछा क्या है,
जब उसका रीजन पता चला तो कहा हटाओ इसको, और फिर इंस्ट्रक्शंस दी कि आपको नमाज इतनी ही पढ़नी है जितनी आप में हिम्मत है, जितना आप एक्टिव रहकर पढ़ सकते हो, और फिर अगर आप थक जाते हैं तो आप फिर बैठ जाओ, टेक सम रेस्ट। इस तरीके से अपने आपको ओवरबर्डन नहीं करना चाहिए। अगर आप अपने आपको ओवरबर्डन करेंगे तो कब तक चल सकेंगे? नहीं चल सकेंगे फिर। तो एक मुसलमान को अपने ऊपर इतना बोझ नहीं डालना चाहिए जो वो बर्दाश्त ना कर सके। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हजरतुल विदा में हज परफॉर्म कर रहे थे तो जमरात पर कंकरियां मारने का टाइम आया। अब सहाबा कराम ने बड़े बड़े पत्थर उठाए और उनका ये मानना था कि जो जितना बड़ा पत्थर उठा के जमरात को मारेगा उसका उतना ही ईमान। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटी छोटी सी कंकरियां उठाई और कहा कि ये मारना काफी है, क्योंकि ऐसा थोड़ी ना कि शैतान वहां खड़ा है। शैतान को तो जो भी आप छोटी कंकरी मार रहे हो उसकी अज़ियत अल्लाह सुब्हान तआला गैबी तौर पर पहुंचा रहे हैं। एक तो जमरात पर जो आप रमी करते हैं उसके जरिए शैतान को अज़ियत दी जा रही होती है और आपकी सबमिशन देखी जा रही होती है, यानी आपकी एक तरबिया भी की जा रही होती है कि थ्रू आउट योर लाइफ जब जब शैतान आपको बहकाएगा तो आप उसको क्या करेंगे? रमी करेंगे। बड़े से बड़ा पत्थर उठा के मारना थोड़ी ना मकसद है यहां पे। और अगर ये हुक्म नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अमल से ना देते, छोटी छोटी कंकरियां उठाई बाकायदा आपने, जैसे कि कोई बीन्स होते ना, आपने बीन्स देखे उस साइज की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंकरियां उठाई, अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल इस हवाले से इतना डिफाइंड ना होता तो लोग क्या कर रहे होते? कहते जितनी बड़ी चीज मारो जमरात पे उतना ज्यादा ईमान तुम्हारा, दीन मुश्किल हो जाता। चले फेंकने वाला तो फेंक कर चला गया, फिर जो दूसरे लोग आएंगे उसके लिए जो जगह बनानी है फेंकने के लिए तो कितनी मशक्कत हो जाती, यानी दीन कितना डिफिकल्ट हो जाता। इससे आपको क्या पता चलता है कि दीन बहुत आसान है, बहुत आसान है। और कोशिश करनी है हम सबने कि हम अच्छे से अच्छा अमल करें। नवाफिल में भी हम ज्यादा से ज्यादा नवाफिल को प्रैक्टिस करें, लेकिन वो मुस्तकिल होने चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला को वही अमल सबसे ज्यादा पसंद है जिसको पाबंदी के साथ किया जाए। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मेरे पास है तो उस वक्त मेरे पास एक औरत बैठी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये कौन है? मैंने अर्ज किया, हज़रत आयशा कहती हैं कि मैंने अर्ज किया कि फला औरत है और इसकी नमाज का जिक्र किया। हज़रत आयशा ने काफी तारीफी जुमले कहे कि इनकी नमाज बहुत अच्छी है, ये बहुत शौक से और पाबंदी से नमाज पढ़ती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठहर जाओ, रुका उसको, यानी कुछ इंस्ट्रक्शंस देना चाह रहे थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी सुन लो तुमसे इतना ही अमल वाजिब है जितने अमल की तुम्हारे अंदर ताकत है, यानी तुमसे उतना ही अमल डिमांड किया गया है जितनी तुम में ताकत है। अल्लाह की कसम सवाब देने से अल्लाह नहीं उकताता मगर तुम अमल करने से उकता जाते हो, और अल्लाह को दीन का वही अमल ज्यादा पसंद है जिसकी हमेशा पाबंदी की जा सके। और ये आखिर में जो जुमला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इससे मतलब ये है कि इंसान उसको कंटिन्यू करे यानी उकता ना जाए। कब आप किसी भी अमल को कंटिन्यू करते हैं? जब आप उससे ऑफेंड नहीं होते, बेजार नहीं होते, उकताते नहीं हैं। ठीक है जी, इसे बुखारी ने रिवायत किया है। इस हदीस में भी वाज़े तौर पर यह बता दिया गया कि आप अपने लिए जो भी अमल चुनते हैं उसको प्रैक्टिस करते हैं फिर उसको कंटिन्यू भी कीजिए। ऐसा नहीं आज किया तो कल छोड़ दिया या दो दिन किया तो दो दिन छोड़ दिया, नहीं, अल्लाह ताला के नजदीक इसकी कोई वर्थ नहीं है, क्योंकि जब आप करने के बाद ना करें तो वो करने को भी धो देता है। फिर एक और रिवायत आती है, हजरत उमैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औरतों की जमात के साथ बैत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया इस्तताअत और ताकत के मुताबिक अमल करो। इसे मिशकात ने, नसाई ने, तिर्मिज़ी ने, इब्ने माजा ने रिवायत किया, यानी जो आप बेयर कर सकते हैं उसको आप प्रैक्टिस कीजिए।
वैसे भी आप देखिए कि फर्ज के अलावा जितने भी नवाफिल हैं उनकी अदायगी हम पर छोड़ी गई है। फर्ज तो हम सबको फॉलो करना है, ठीक है, जैसा कि वो बयान किया गया उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, लेकिन नवाफिल के एतबार से अल्लाह सुब्हान तआला ने हर शख्स को इख्तियार दिया है। दिल की मर्जी के साथ आप जो भी नफिल इबादत अपनी जिंदगी में लाना चाहें। क्यों? क्योंकि हर इंसान की जिंदगी फर्क है। हर शख्स जितनी आसानी महसूस करे उतना ही अमल को करने वाला बने, ठीक है ना। तो खुलासा क्या है? पहला खुलासा इस पूरे सेशन का कि दीन बहुत आसान है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इन दीना युस्रुन, बेशक दीन जो है वो आसान है। दूसरी अहम तरीन बात कि अमल की मुशक्कत हम पर उतनी ही डाली गई है जितनी हम कर सकते हैं। फिर नेकी की तौफीक भी अल्लाह ताला ही देता है। हम सबको एक्सीलेंस के लेवल पर अमल करने की कोशिश करनी है। अल्लाह हमारी कोशिशों का बेहतरीन कदरदान है, और इस्तात और ताकत के मुताबिक नफिल इबादत करनी है ताकि इसमें इस्तकामत आए और दिल की खुशी के साथ हो। अल्लाह हम सबको बेहतरीन अमल करने की तौफीक अता फरमाए।